हेलो स्टूडेंट्स, आफ्टर लिटिल पॉज वी मेट हियर अगेन स्टूडेंट्स ऑफ स्टैंडर्ड 10 इंग्लिश मीडियम। टुडे यू विल लर्न पोएम नंबर 20, सो दैट्स व्हाई यू हैव टू ओपन पेज नंबर 93, सो यू कैन अंडरस्टैंड दिस पोएम वेरी वेल। अनदर थिंग इज दैट स्टूडेंट्स, पोएम नंबर 20 इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर योर बोर्ड एग्जाम, बिकॉज फ्रॉम दिस पोएम यू विल मिनिमम गेट 5 मार्क्स। फॉर एग्जाम्पल, एक्सप्लेन एक्सपान, ट्रांसलेट द फॉलोइंग, क्वेश्चन आंसर, मोस्टली क्वेश्चन आंसर, वॉट एवर विल बी आस्क फ्रॉम दिस चैप्टर मेनी मोर, सो यू हैव टू पे अटेंशन ऑन दिस चैप्टर, ओके, एंड कॉन्सेंट्रेट टूवर्ड्स इट। स्टूडेंट्स, 20 पोएम्स टाइटल लाइक दिस तथेव तिष्ठति। लेट्स अंडरस्टैंड इट्स द टाइटल फर्स्ट, तथेव एंड तिष्ठति। तथेव मीन्स एज यूजुअल एंड तिष्ठति मीन्स स्टे। सो द टाइटल गिवन ऑफ योर पोएम लाइक दिस तथेव तिष्ठति मीन्स इट्स स्टे एज यूजुअल। सो दैट इज द कॉन्सेप्ट ऑफ दिस पोएम नंबर 20। ओके, नेक्स्ट लेट्स, आई एम रीडिंग इंट्रोडक्शंस। एज एवरी फ्रूट हैज इट्स ओन टेस्ट, सिमिलरली एवरी वर्ड्स कंपोज बाय ईच संस्कृत पोएट हैज इट्स ओन ब्यूटी, येट बिकॉज ऑफ अवर इंडिविजुअल इंटरेस्ट वी लाइक सम फ्रूट्स मोर। दिस एक्ट डज नॉट हार्म द इम्पोर्टेंस ऑफ एनी अदर फ्रूट। मीन्स तथेव तिष्ठति, इट्स गिव्स वन टाइप ऑफ फ्रूट, मीन्स इट्स वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अवर लाइफ। Similarly, getting the pleasure from the present lessons by selecting particular verses of great poet does reduce the importance of their other verses. Means here some verses taken as it's getting the higher place. So that's you will study in your 20 number poem. Keeping this background in mind, means whatever you will get the study, you have to keep in mind. Here are presented 6 verses, one each of 6 great poets who are immortal on account of their valuable literary contributions. Means this poet has given the valuable contribution to the Sanskrit literature, so that's why you will pay attention towards the name of writer also. The first verse is taken from up from Karna Bhar. Students, you have to remember this thing. First verse taken from Karna Bhar, and it's written by great poet Bhas. Remember this thing, who has written this first verse? Great poet Bhas. This stanza shows the importance of charity in operations of daan and home. Means the first verse is telling to us about the importance of daan and home, means donation and offering. The second verse is from the great poet Kalidasa, means Kalidas, one who was in higher place of Sanskrit literature. He has written Malvika Agnimitram, the great book which initiate dead persons, means this book make famous to him. That person, without the being led by the other, has to take decision of the good or bad thinking himself. The third words taken from the Bhavpotis, Uttram Charitam, means tisra jo words hai wo aap padhne wale students Uttram Charitam mein se. It's describe the characteristic of great person's mind, which shows that the mind of each great person is harder than every thunderbolt. Okay, yani ki jitne bhi person hai unka mind thunderbolt jaisa ho sakta hai. सॉफ्टर देन एवरी इवन फ्लावर, यानी कि जो बाहर से थंडर बोल्ट की तरह दिखते हैं, अंदर से सॉफ्ट होते हैं। द फोर्थ वर्स इज फेमस एज द कॉम्पोजिशन ऑफ द ग्रेट प्रोज राइटर बान, एंड चौथे नंबर का जो वर्स है, इट्स टेकन बाय द ग्रेट राइटर एज बान, इट्स डिस्क्रिप्शन ऑफ द नेचर ऑफ वीक पर्सन का नेचर दिया गया है उसके अंदर। द फिफ्थ वर्स इज चूजन फ्रॉम द प्ले राइट सुद्रक ने जो मृच्छकटिकम लिखा उसमें से ये वर्ड्स लिया गया है, विच डिस्क्रिप्शन द हार्ड फेल्ट इट्स मिजरी ऑफ अ पुअर पर्सन, यानी कि एक पुअर पर्सन की मिजरी क्या हो सकती है उसके बारे में हम यहाँ पर पढ़ेंगे। द लास्ट वर्ड इज कॉम्पोजिशन ऑफ द पोएट रिंग वेदा, मीन्स लास्ट वर्ड यू विल लर्न फ्रॉम द रिंग वेदा एंड देन हियर इन द प्रेज ऑफ द जेंटलमैन। द फैक्ट डिस्क्रिप्शन आर द कोहेरेंट ऑफ इवन टूडे, मीन्स टूडे इफ यू विल सी दिस ऑल पोएट्स एंड राइटर वेरी फेमस इन संस्कृत लिटरेचर। The teaching of the verses can be successfully only when it's become the part of human life. Means
if you will read this all verses, it's become the part of your life. And in the last words, poet Ring Ravi Gupta, highly admired gentleman, means in last words you will see the definitions of the gentleman. So that's the concept of this poem. We have to understand this poem. I am reading this first, second, third and fourth verse, then I will say the concept of these verses. See, here given, Shiksha Sayam Gachati Kalapariyat Subuddh Mulahani Patanti Padpaha Jalam Jalasthanam Cha Susyati Hutam Cha Datam Cha Tateva Trishta Ti. And it's written by the great writer name as Basa. Okay, next. पुराणम इत्येव न साधु सर्वम न चापि काव्यम नवमित्यम वदम संतः परीक्षायन्ते भोजनन्ते मूढः परप्रत्येन बुद्धिः. इट्स रिटन बाय द ग्रेट राइटर कालिदास. नेक्स्ट. वज्रादपि कठोराणि मृदनानि कुसुमादपि लोको उत्तराणां चेतासि कोनो विज्ञातुं महर्ति. एंड इट्स रिटन बाय द ग्रेट राइटर भवभूति. नेक्स्ट. अन्यस्य आलम्बपदो नीचः प्रायेण दुसहो भवति रविरपि न दहति तागरुद्ध या गुरुद्ध दहति बालु कालिकारा. ओके स्टूडेंट्स, लेट्स वी हैव टू अंडरस्टैंड इट्स द कॉन्सेप्ट. व्हाट्स द कॉन्सेप्ट देयर इन दिस वर्सेस. फर्स्ट वर्ड्स कॉन्सेप्ट दिया गया है शिक्षा स्वयं गच्छति, मींस एज द टाइम पास एजुकेशन विल गॉन अवे. काल पर्याप्त मींस एज द टाइम पास. सुबुद्ध मूला नी पतंती मींस एज द टाइम पास द डीप रूटेड ट्रीज ऑल्सो फॉल डाउन. यानी कि सुबुद्ध मूला जो ट्रीज हो गए दैट्स ऑल्सो विल बी fall down. Jala jalasthanam susyati means the water spots will be dried up. Yani ki jab pani se bhara hua koi place hoga, for example river, pond, okay, well, whatever, it will be susyati. Susyati means it will definitely dry up. Yani ki kabhi na kabhi sukhne wale. But hutam cha datam cha tatheva trishtati means hutam and datam. Hutam is offering and datam means donation. Tatheva trishtati means as usual stay, means the concept given as, but only donation and offering stay as usual. यानी कि आपने किसी को कुछ दिया है, donate किया है, it will be stay as usual. यानी कि लोग आपको याद करेंगे. So that is the concept of this. शिक्षा स्वयं गच्छति कालपर्याद सुबुद्ध मूला निपतन्ति पादपः जलम जलस्थान गतम च सुच्यति हुतम च दतम च तथेव तिष्ठति. Okay, again see, शिक्षा स्वयं गच्छति means knowledge will gone away as the time pass. सुबुद्ध मूला निपतन्ति पादपः means deep rooted trees also fall down. जलम जलस्थान गतम च सुच्यति एंड द वाटर फ्रॉम द वाटर स्पोर्ट विल बी ड्राई अप. हुतम च दतम तथेव तिष्ठति मीन्स ऑफरिंग एंड डोनेशन विल स्टे एज यूजुअल. सो दैट इज द कॉन्सेप्ट ऑफ दिस फर्स्ट वन. नाउ सेकंड कॉन्सेप्ट सी. पुराणम इत्येव न साधु सर्वम, यानी कोई पुरानी चीज है वही साधु है, इट्स विल बी गुड, नो. न चापि काव्यम नवमित्यम, यानी कि कोई नई कविता है वो अच्छी है ऐसा भी नहीं हो सकता. सो हियर द पुराणम इत्येव न साधु सर्वम, यानी कि इफ एनीथिंग इज एंशियंट देन इट्स गुड, वी कांट से दिस. न चापि काव्यम नवमित्यम वदम मीन्स इट्स अ न्यू पोएम देन देर इज नो फॉल्ट, इट्स नॉट एक्सेप्टेबल. संतः परीक्षायां अनंतरम भजन्ते, संतः संतः मीन्स ग्रेट पर्सन्स, परीक्षायन्ते मीन्स एवरी टाइम एग्जामिन एनीथिंग, एंड मूढः परप्रत्येन बुद्धि, बट द फूलिश वन विल फॉलो द अदर्स इंटेलिजेंसी. सो दैट इज द कॉन्सेप्ट गिवन हियर विच रिटन बाय द ग्रेट राइटर कालिदासा. कालिदास इज टेलिंग दैट इफ एनीथिंग इज ओल्ड देन इट्स गुड, इफ एनी पोएम इज न्यू देन देर इज इट इज विदाउट फॉल, वी कांट एक्सेप्ट इट. संतः परीक्षायन्त अदरम भजन्ते मीन्स द ग्रेट राइटर पोएट स्कॉलर एवरी टाइम एग्जामिन एनीथिंग एंड देन एक्सेप्ट. मूढः परप्रत्येन बुद्धि, बट द फूलिश वन विल फॉलो अदर्स माइंड, यानी कि मूर्ख होगा वही दूसरों का डिसीजन को फॉलो करेगा, पर संत होगा मीन्स जेंटलमैन होगा, इट विल ही और शी विल एवरी टाइम एक्सेप्ट एनीथिंग आफ्टर एग्जामिन. सो दैट इज द कॉन्सेप्ट ऑफ सेकंड वन. नाउ थर्ड. वज्रादपि कठोराणि मृदुनि कुसुमादपि लोको उत्तराणां चेतासि कोनो विज्ञातुं महर्ति. वज्रादपि कठोराणि मृदुनि कुसुमादपि, यानी कि पर्सन वन हु इज लाइक थंडर बोल्ट बाय आउटसाइडली कठोराणि. मृदुनि कुसुमादपि बट दे आर वेरी सॉफ्ट लाइक फ्लावर इनसाइडली, यानी कि जो पर्सन बाहर से स्ट्रिक्ट दिखते हैं वो इनसाइडली कैसे होते हैं, फ्लावर की तरह होते हैं. लोको उत्तराणाम चेतासी कोनो विज्ञातुं महर्ति मीन्स इन दिस वर्ल्ड टू नो द माइंड ऑफ दिस टाइप ऑफ पर्सन इट्स वेरी डिफिकल्ट. सो दैट इज द कॉन्सेप्ट ऑफ थर्ड वर्ड. ओके, यानी कि बाहर से दिखने वाले स्ट्रिक लोग अंदर से कैसे होते हैं, फ्लावर की तरह सॉफ्ट होते हैं. दैट इज द कॉन्सेप्ट ऑफ दिस थर्ड वर्ड्स. नाउ
नेक्स्ट बाणस्य अन्यस्य आलब्ध पदो नीचः प्रायेण दुसो भवति रविरपि न दहति तगति यागृति दहति बालुकानी कारः. ओके हियर द कॉन्सेप्ट गिवन ऑफ द वीक पर्सन. अ वीक पर्सन हु हैज गॉट अ हायर प्लेस ड्यू टू द अदर पर्सन जनरली बिकम्स अनबियरेबल, मीन्स जनरली इट विल बी द प्रॉब्लम. इवन द डायरेक्ट सन डज नॉट बर्न एज मच एज अ सेन डन डस. यानी कि सूर्य के द्वारा जो रेत होती है वो इट्स गेटिंग द हीट देन द सन. जितनी सूरज हीट नहीं देता उतनी गर्मी फैन देता है. सेम हियर ऑल्सो वीक पर्सन वन हु गेट द हायर प्लेस बाय अदर देन यू नो स्टूडेंट इट्स द रिजल्ट विल बी वेरी डिफिकल्ट. सो दैट इज द कॉन्सेप्ट ऑफ दिस वर्ड्स फोर्थ वन. ओके अगेन आई रिपीट द ट्रांसलेशन ऑफ दिस फर्स्ट सेकंड थर्ड एंड फोर्थ वर्ड्स इफ यू हैविंग एनी डाउट देन सी. ओके As the time passed, the education will gone away. As the time passed, the deep-rooted trees also fall down. As the time passed, water spot will be dry up. But only donation and offering will stay as usual. Written by Bhas. Second, if anything is old, then it's good. That is not acceptable. If any poem is new, then it is without fault. It's not acceptable. But the great and gentle person will examine everything. Means old or new, both examine then accept. But foolish one will follow only others mind. Which written by the great writer named as Kalidas. Next, Bhavati, third verse given as. See, Vajradapi Kathurani Mudhuni Kusumadapi Lokko Uttaranam Chitasi Konu Vignatum Mahati. Here, the writer is telling about that Vajradapi Kathurani means a person, one who is like thunderbolt outsidely. Mudhuni Kusumadapi, but he is insidely very soft like flower. But to know the mind of this type of persons in the world, it's very difficult. Now fourth one, see. Anyasya alabdha pado nicheha prayana duso bhavati. Ravirapi na dahati tagrud yadgrud dahati valukanikara. Here the concept given that a weak one who get the higher place by others, then its a result is very difficult. So the concept given here, a weak person, one who get the higher place by other, then its a result will come as difficulty. So here example also given by the writer that a sand which getting the heat only by the sun, it's gave the heat more than sun. So that's a words given by the great writer as Ban. Okay. Now next words, fifth number, it's written by the great writer named as Sudrak. Let's I am reading these two verses and then we will understand this concept. Sukham hi dukhanu anubhaya sukate dhana andhkare shvapi dipa darshanam sukhati yo yati naro daridatam drutah sharirena mrutahascha jivati. Students, here our poet is telling about sukh and dukh. How the sukh and dukh are there in our human's life? Sukham hi dukhanam anubhaya sukate means happiness always look beautiful only with sorrow. Dhana andhkare ashvi deep darshanam means they are like the darshan of lamp in the darkness. यानी कि बहुत सारा अंधेरा है उसमें एक दिया जलता हुआ दिख जाए उसी तरह की ये चीज होती है सुख एंड दुख. सुखा तो यो याति नरो दरिद्रता. यानी कि हैप्पी पर्सन वन हु कांट अंडरस्टैंड द वर्ड हैप्पीनेस देन वन हु इज लाइक पुअर वर्ड. यानी कि जिसको सुख वर्ड पता नहीं है वो हमेशा भले ही सुखी हो हैप्पी अनहैप्पी माना जाएगा. यानी कि वन हु इज नोन एज द पुअर वर्ड. Drutah sharire mrutasya jivati means this type of person having body then also live like the dead one. Yani ki koi person hai uske happiness ke bare mein pata hi nahi hai bhale hi body hai uske paas phir bhi wo mrutasya jivati means one who live his life like the dead one. So here Sudrak has tried to told us about the difference between the happiness and unhappiness. How is the happiness and unhappiness? Happiness and unhappiness looks beautiful be each other as one lamp's darshan happen in the darkness. A happy person, one who can't understand the word happiness, then he is like the poor one. And having body, then also he or she is like death one. So that is the concept of fifth one. I hope you understood this fifth one, students. Okay. Now next six. Sujano na yati varaha par hita niranto vinash kali api chedane api chandana taru surubhai mukham kuthat. Students, the sixth concept given here. A good person
one who engrossed in doing good to other does not bear a lit enmity. यानी कि सृजन न याति व्यरह, यानी कि जेंटल वन विल नॉट एक्सेप्ट द एनिमिटी पर हित निरंतो, मींस वन हु ऑलवेज बिजी टू डूइंग द वेलफेयर ऑफ अदर्स विनाश काले अपि मींस इन द डिफिकल्टी आल्सो छेदे अपि चंदन तरो सुर भई मुखम कुटो रास. हियर द एग्जांपल गिवन दैट अ सैंडलवुड ट्री इवन व्हेन इट्स कॉट मेक्स एज ऑफ एन एक्स फ्रेग्रेंट, यानी कि जब कोई एक्स के द्वारा उसके ऊपर चॉपिंग किया जाएगा एट दैट टाइम ऑल्सो इट्स मेक्स फ्रेग्रेंस अपॉन द एक्स. छेदे अभी चंदन तरु, यानी चंदन के ट्री इसको जब छेद किया जाएगा सुरुभयति मुखम कुठारस्य, यानी कि कुट कुट मीन्स एक्स, उसके मुंह को भी वो फ्रेग्रेंस से भर देगा. ओके, सो अ जेंटलमैन विल लीव हिज लाइफ लाइक सैंडलवुड. सैंडलवुड के पेड़ के ऊपर कोई चोपिंग करेगा फिर भी जो चोप होने वाली है वो चीज को फ्रेग्रेंस से भर देगा. यानी जेंटलमैन भी जो होता है ही इज ऑल्सो लीव हिज लाइफ लाइक दिस. ओके, सो आई होप यू अंडरस्टूड दिस. वन टाइम आई रिपीट दिस टू वर्ड दिस. हैप्पीनेस एंड अनहैप्पीनेस लुक ब्यूटिफुल ईच अदर. दे आर लाइक दर्शन ऑफ लैम्प इन द डार्कनेस. इफ अ पर्सन कान अंडरस्टैंड द वर्ड हैप्पीनेस देन ऑल्सो लाइक द पुअर वन having body then also like the death one. Sixth concept, good persons, one who engross in doing good to others does not bear a lit enmity. Even at the time of his death, yani ki maran sahi yahan par pada hua hai, a sandal tree even when it is cut makes the edge of an axe also filled with fragrance. So that is the concept of the sixth one. I hope you understood this, students. You have to repeat this video again and again so easily you can understand what the concept is there. Students, here I have given exercise as question answer to revision. Subuddha mulla padapaha kasmat karana nipatanti. So the answer here happened. Subuddha padapaha kalapariyat nipatanti. Kalapariyat word here you have to write, students. Okay, kalapariyat. Okay, next. Mudaha janaha kidrusa bhavati. मूढ़ जनः परपत्येन बुद्धि भवति. हियर किदृश विल गॉन अवे देन हैंड यू हैव टू राइट परपत्येन बुद्धिना भवति. ओके, नेक्स्ट. लोको उत्तरणाम चेतासि कस्माद् हृदयनि बोध. मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन फॉर योर बोर्ड एग्जाम. ओके, लोक उत्तरणाम चेतासि कुसुमात. ओके, कस्माद् अपि वर्ड यू हैव टू रिमूव फ्रॉम हियर एंड हैव टू राइट दैट कुसुमात् अपि मृदुनि भवन्ति. कुसुमात्. ओके, एंड लास्ट क्वेश्चन गिवन हियर. सुखम कदा शोभते. सुखम दुखानम. ओके, कदा कदा मीन्स व्हेन. दुखानी अनुभूय शोभते. सो सुखम दुखानी अनुभूय शोभते, यानी कि आपको दुख महसूस होगा तभी तो सुख का महसूस होना शुरू होगा. सो दैट इज द कॉन्सेप्ट गिवन हियर. स्टूडेंट्स, अकॉर्डिंग टू ऑल वीडियोज आई एम टेलिंग यू, थैंक यू टू वॉच दिस वीडियो एंड यू हैव टू टेक केयर योर सेल्फ. अगेन थैंक यू.